अनोखे जानवर। हाथी कूद नहीं सकता। हाथी एकमात्र ऐसा जानवर है जो कूद नहीं सकता, यानी वह कभी भी अपने चारों पैर एक साथ जमीन से ऊपर नहीं उठा सकता। हमिंगबर्ड अकेला पक्षी है जो पीछे की ओर उड़ सकता है। उसके पंखों की गति इतनी तेज होती है कि आंख उसे पकड़ नहीं पाती। चूहे बिना पानी के ऊंट से भी ज्यादा समय तक जीवित रह सकते हैं। शुतुरमुर्ग ऑस्ट्रिच की आंख उसके दिमाग से बड़ी होती है। ऐसी ही नई जानकारी जानने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।